हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग वीवो के Y17 की, जो वीवो ने अभी भी लॉन्च किया है। ये वीवो का मिड रेंज स्मार्टफोन है। तो चलिए करते हैं इस स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग स्टार्ट। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिलता है एक एनवलप। अगर बात करें इस एनवलप की, तो इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है एक सिलिकॉन कवर और आपको यहाँ पे कुछ पेपर वर्क भी देखने को मिल जाता है जो वीवो की गाइड है। तो इसे रखते हैं हम साइड में और हमें देखने को मिलता है यहाँ पे स्मार्टफोन। तो इसे भी रखते हैं हम कुछ देर के लिए साइड में। और हमें यहाँ पे देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर बहुत सारे सेक्शन, जिसमें हमें सबसे पहले देखने को मिलता है ये USB। अगर बात करें इस USB की टाइप की, तो हमें यहाँ पे USB टाइप B पोर्ट देखने को मिल जाता है। मेरा मतलब USB केबल देखने को मिल जाता है। और आपको यहाँ पे देखने को मिलता है ये ईयरफोन। अगर बात करें इस ईयरफोन की, तो आपको यहाँ पे ये बताता है कि इस फ़ोन में आपको देखने को मिल जाता है हेडफोन जैक। और आपको यहाँ पे एक एडाप्टर देखने को मिल जाता है जो है फास्ट एडाप्टर। इसकी रेटिंग है 9 वोल्ट 2 एम्पियर, जो आपके फ़ोन को बहुत ही फास्ट चार्ज कर देगा। तो इसे रखते हैं हम साइड में और हमें देखने को मिल जाता है ये स्मार्टफोन, जिसकी प्लास्टिक को हम सबसे पहले रिमूव कर देते हैं। प्लास्टिक को रिमूव करने के बाद आप इसके बैक में देख सकते हैं, आपको देखने को मिलता है यहाँ पे 3 रियर कैमरा एलईडी फ्लैश के साथ। आपको यहाँ पे एक पॉलीकार्बोनेट से बना हुआ है ग्लास डिजाइन लुक भी देखने को मिल जाता है जो ब्लू कलर का है। अगर बात करें इस पॉलीकार्बोनेट के ग्लास डिजाइन लुक की क्वालिटी की, तो आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाती है। आपको यहाँ पे कोई भी स्क्रैच देखने को जल्दी नहीं मिलने वाला है। अगर बात करें स्मार्टफोन को बूट करने की, जल्दी से कर लेते हैं बूट और सेट। और अभी तक क्या आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, मैं ऐसे ही वीडियो लाते रहता हूँ। तो फ़ोन बूट हो गया है। फ़ोन बूट होने के बाद आप देख सकते हैं हमें देखने को मिलता है आपको वी शेप नॉच। इसके अंदर आपको 20 मेगापिक्सल का AI कैमरा देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इसके बैक की, तो आपको यहाँ पे 3 रियर कैमरा देखने को मिल जाता है जो है 13 + 8 + 5 मेगापिक्सल। आपको यहाँ पे LED फ्लैश और फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इस स्मार्टफोन की साइड की, तो आपको यहाँ पे वॉल्यूम लॉक बटन, पावर लॉक बटन देखने को मिल जाता है। इस साइड आपको देखने को मिल जाता है सिम ट्रे, जो कुछ इस तरह दिखता है। आप यहाँ पे 2 सिम और मेमोरी कार्ड यूज़ कर सकते हैं। अगर बात करें स्मार्टफोन के डाउन की, तो आपको यहाँ पे हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है जो मैंने आपको पहले बताया। आपको यहाँ पे माइक देखने को मिल जाता है और उसके साइड में देखने को मिल जाता है आपको USB टाइप B पोर्ट जो फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है। और उसके साइड में देखने को मिल जाता है आपको स्पीकर। और अगर बात करें इसके फेस लॉक की, तो वही बहुत फास्ट है, टच और ओपन हो जाता है। अगर बात करें स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की, तो आपको यहाँ पे 6.35 इंच की स्क्रीन देखने को मिल जाती है। आपको यहाँ पे Helio का P35 प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है और आपको यहाँ पे 4GB की रैम और 128GB की स्टोरेज देखने को मिल जाती है। और आपको यहाँ पे 5000 mAh की बैटरी भी देखने को मिल जाती है। और आपको यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन 9 Pie देखने को मिल जाता है। तो बस यही था वीवो के Y17 की अनबॉक्सिंग। अगर कोई पसंद है वीडियो दीजिए लाइक, शेयर करें फ्रेंड के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।